मेरी मॉम कहती थी बालों की केयर अगर टाइम पे ना करें तो बाद में बहुत रिग्रेट होता है। पहले मुझे लगता था एग्जैजरेशन है, बट जब बाल गिरने लगे नॉन स्टॉप तब मुझे समझ आया वो सच कह रही थी। लकीली आई फाउंड नेचर नुस्खा हेयर ऑयल प्लस and it's not just an oil, it's a complete treatment. It's a complete formula with protein, keratin, biotin and minerals that directly work on your roots. Within 2 weeks, itching गायब और 1 मंथ में हेयर फॉल बिल्कुल हाफ हो गया। गर्ल्स प्लीज डोंट इग्नोर द साइंस, क्योंकि बाल अगर एक बार चले गए तो वापस लाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। आप भी आज ही ट्राई करो नेचर नुस्खा का हेयर फिटनेस प्लस ऑयल। लिंक बायो में है।